दोस्तों क्या आप जानते हैं सबसे पहले टेस्ट मैच में पहली बाल पर छक्का मारने वाला कौन सा बल्लेबाज था, या क्रिकेट का पहला वनडे मैच कहां पे खेला गया था और किस सन में खेला गया था। इस प्रकार के फैक्ट को जानने के लिए वीडियो को आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा। क्रिकेट का पहला वनडे मैच सन 1971 में इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया था। सबसे पहले टेस्ट मैच में पहली बाल पर छक्का मारने वाले बल्लेबाज क्रिस गेल हैं। वर्ल्ड कप क्रिकेट के खिलाड़ी राहुल द्रविड़ तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए 10,000 रन बनाने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर हैं। आपको कौन सा फैक्ट अच्छा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा।